आज हम बनाएंगे कि ये जो पुराना मोबाइल चार्जिंग है यूएसबी केबल जो माइक्रो यूएसबी केबल बोलता है जो उसका ख़राब हो गया है, तो हम जो पुराना प्रिंटर का वायर है उसका केबल से काट के हम लोग जो छोटा छोटा वायर अंदर में जो है उसको निकाल के हम लोग अभी मोबाइल चार्जिंग के लिए बनाएंगे। सबसे पहले हम इस छोटे वाला जो केबल को निकाल के इसका पूरा कवर हम लोग निकाल देंगे, इसको काट के निकालना पड़ेगा। अभी ये जो अंदर में जो कवर है इसको छील के हम लोग कवर निकालने के बाद हम लोग जैसे 32 वायर मिलेगा। चलिए अभी भी इसको निकाल देता है कवर पहले। वीडियो को मैंने थोड़ा पास किया है ताकि देखने में आप लोग को बोर ना हो। आप लोग देखते रहे कि क्या कैसा निकलता है। आप लोग जैसे आपका हिसाब से अपना मर्जी से आप इसको निकाल सकता है, जैसे भी आप निकालें। निकालने के लिए बहुत ही मुश्किल है कि बहुत सख्त है ये जो कवर है। थोड़ा आप ध्यान से संभाल के निकालना है, नहीं तो अंदर का वायर टूटने से ये काम नहीं चलेगा। इसको बिना खबर निकाल के भी बना सकता है, लेकिन थोड़ा भारी होगा या फिर मोटा होगा, तो इस वजह से मैंने ये पूरा वायर अंदर का निकाल के बना रहा है। जो अभी ये ब्लैक वायर कवर जो है इसको निकालने के बाद जो अंदर में एक जो तार का कवर है उसको भी हम लोग निकालना है। वो सब निकालना पड़ेगा, वो निकाल के हम लोग बनाएंगे। अब ये निकालने के बाद हम लोग को और दूसरा एक तो अंदर का जो है उसको भी निकालना पड़ेगा, जो सिल्वर कलर का होता है। इसको पूरा निकाल के हम लोग फिर दो से वायर लेंगे यहाँ से। यहाँ में पूरा 4 वायर है, तो यहाँ से हम लोग सिर्फ 2 ही लेंगे, एक तो काला और एक तो लाल। इसको पूरा निकालने के बाद अभी हम लोग रेड और ब्लैक लेंगे। ग्रीन और वाइट तो नहीं चाहिए, अगर चाहिए तो सिर्फ अब हम लोग फाइल ट्रांसफ़र करने के लिए या फिर यूएसबी केबल इस्तेमाल करने के लिए चाहिए। लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग मोबाइल चार्जिंग के लिए बना रहे हैं, तो हम लोग सिर्फ 2 वायर ही चाहिए। इसको पूरा निकालना पड़ेगा। निकालने के बाद हम लोग आगे देखेंगे कि हम लोग कैसा बनाता है। अभी पूरा निकालने के बाद ये सब कुछ हो गया, तो फिर हम लोग ये दो तार है वायर है, तो इसको हम लोग अच्छे से लपेट लेंगे बिना सेलो टेप लगा के या फिर ब्लैक टेप लगा के। हम लोग इसको अच्छे से बनाएंगे। बनाने के बाद ऐसा फिर हम लोग अच्छे से देखेंगे कि जितना भी लंबा है इतना ही अच्छा है। इतना लंबा भी नहीं चाहिए, जितना वो पहले ओरिजिनल लंबा था उतना ही इस्तेमाल करेंगे। अभी इसको होने के बाद हम लोग अभी इसके लिए
ये हीट सिंक जो ये गर्म होने पर छोटा होता है, इसको हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अगर ये आपके पास नहीं है तो फिर ब्लैक टेप या फिर सिलिक टेप जो भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास था तो हम ये इस्तेमाल कर रहा है। अभी ये होने के बाद हम लोग अभी इस वायर में हम लोग सोल्डरिंग करेंगे। मेरे पास सोल्डरिंग है, अगर आप लोग के पास सोल्डरिंग नहीं है तो हम सोल्डरिंग के बारे में दूसरा आने वाले समय हम वीडियो दूसरा बना के देंगे कि सोल्डरिंग कैसा बनाता है। ये फिर आप लोग यूट्यूब में इतना सारा है, आप चेक कर सकता है। सबसे पहले हम लोग इस वायर का ये जो कवर है इसको इंसुलिन इसको निकाल देंगे। उसके बाद हम लोग इसको क्लिप में लगा के या फिर आप जैम में लगा के इसको सोल्डरिंग सिर्फ वायर को सोल्डरिंग करके ले लीजिए ताकि बाद में अच्छे से चिपकाए। आप एक वायर रखते समय एक तो ये लिमिटेड रखना, एक्स्ट्रा मत रखना या फिर छोटा भी मत रखना ताकि बाद में बनने के बाद बर्बाद ना हो। सबसे पहले आप इस तार को सोल्डरिंग वायर से सोल्डरिंग करके ले लो। और ये सोल्डरिंग होने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है क्या मैंने सोल्डरिंग के साथ क्या आप देख लीजिए। उसके बाद हम लोग जो पुराना माइक्रो यूएसबी केबल है इसको ले लेंगे। उसके बाद जो इसमें जो ये ख़राब हो गया था वायर, इसको सोल्डरिंग करते समय जो पुराना यूएसबी माइक्रो निकाला था तो उसमें कलर कैसा वो देखो, उल्टा मत लगाओ ताकि आपका मोबाइल ना जले। आप जैसा पहले था रेड को रेड का जगह में लगाइए और ब्लैक को ब्लैक का जगह में लगाइए, जैसा प्रिंटर का वायर से मिला था। और माइक्रो यूएसबी में भी वही कलर जो था, रेड को रेड का जगह में माइनस प्लस आप देख के लगाइए, कभी उल्टा मत लगाइए ताकि वो आपका मोबाइल ना जले। और सोल्डरिंग करते समय ध्यान से सोल्डरिंग करना, किसी का दूसरा वायर में मत लगाओ ताकि स्पार्क ना हो। अब ये होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा, आप ध्यान से देख लीजिए, माइनस प्लस संभल के लगाइए। और ये होने के बाद आप लोग इसको अच्छे से चेक करने के बाद आप टेस्टिंग करके देख लीजिए एक बार। मेरे पास सिर्फ एक ही एंड्रॉयड फ़ोन है तो मैं मेरा दूसरा मोबाइल सिंपल मोबाइल है, इसमें लगा के देख रहा है तो ये ठीक से चल रहा है। आप लोग देख सकता है, निकल के फिर लगाएगा तो ये ठीक से चल रहा है। मतलब ये वायरिंग जो बना हुआ है ये अभी सही से चल रहा है। अभी हम इसमें कवर लगाएंगे। कवर लगाने के लिए
हम लोग कुछ फेविक्विक का इस्तेमाल करेंगे और एक तो कपड़ा सिलाई करने वाला जूता, उसे हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अगर आप लोग के पास है तो आप लोग भी इस्तेमाल कर ले, नहीं तो ब्लैक टिप से लगाएगा या सिले टिप से लगाने से इतना लास्टिंग नहीं होगा, जल्दी फिर ख़राब होगा। तो हम दोनों साइड से हम लोग वो लगाएंगे। पहले हम लोग ये हिट स्ट्रिंग को ऊपर तक खींचेंगे ताकि अच्छा से फेविक्विक चिपकाने के समय हम लोग ये प्रॉब्लम नहीं होगी। इससे पहले हम लोग इसको वर्क को ठीक तरीके से अच्छा से काट देंगे ताकि देखने में कुछ अच्छे से दिखे, ख़राब न दिखे। ये अच्छा से होने के बाद हम लोग ये हीट स्ट्रिंग, अगर आप लोग के पास हीट स्ट्रिंग नहीं है तो आप लोग ब्लैक टेप या फिर कुछ इस तरह का आसानी से जो सामान मिलता है उनको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास तो ये हीट स्ट्रिंग है जो मैंने ऑनलाइन से ख़रीद किया था, तो हम यही इस्तेमाल किया है। बिना सिले टेप या फिर ब्लैक टेप नहीं लगाएंगे। अब उसमें जो ये कपड़ा सिलाई करने वाला सूता है तो इसको हम लोग यह में लिपट लेंगे। आप लिपटते समय अच्छा से ध्यान से लिपट लेना ताकि अच्छा से कुछ डिज़ाइन भी देखे। अपना मर्ज़ी से आप बनाइए लेकिन थोड़ा सुंदर देखिए, ओरिजिनल जैसे देखिए, कुछ इस तरीके से आप लोग बनाइए। आप लोग ये ख़त्म होने के बाद अभी दूसरा साइड जो माइक्रो यूएसबी होता है उस पर आप लोग सेम वैसा ही आप लोग इस चट्टी से आप लोग इसको बनाइए, लिपट ले अच्छा से। अभी ये सब होने के बाद, लिपटने के बाद आप लोग ऊपर में फेविक्विक डाल दीजिए, लेकिन थोड़ा ध्यान से डालिए। दूसरा जगह में ये फिर माइक्रो यूएसबी के अंदर जाने से थोड़ा गड़बड़ लगेगा, थोड़ा कम नहीं करेगा। तो अच्छे से आप लोग लिपट लें और थोड़ा थोड़ा फेविक्विक लगा के और फिर आप लोग कुछ इस तरीके से आप लोग बनाइए ताकि ये शॉर्टकट होगा और कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, ख़राब ना होगा। इस तरीके से लगाइए। अब ये सब होने के बाद फेविक्विक लगाने के बाद सूखने के लिए थोड़ा समय दीजिए। सूखने के बाद कुछ इस तीसरे से देखिएगा। फिर हम लोग ये दोनों साइड में देख लीजिए, देखने में ओरिजिनल जैसा दिखता है। अगर अभी ये ख़राब नहीं होगा, ख़राब होगा लेकिन इतना जल्दी नहीं होगा। इस्तेमाल आप कितना कम से कम आप अच्छा से इस्तेमाल करेगा तो साल तक जा सकता है। ये आपका ऊपर है, आप कैसे इस्तेमाल करता है। और हम लोग टेस्ट करके देखते हैं कि ये चलता है कि नहीं। आप लोग को देख सकता है कि ये लगाने के बाद ठीक से चल रहा है। मैं निकल के देखा, फिर लगा के देखता हूँ कि ये चल रहा है। अब ये कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग पे इस तरीके से बना सकते हैं। अगर आप लोग के पास वायर नहीं है या फिर ख़राब होने से हम लोग इस तरह से रिपेयर कर सकता है। थैंक यू।